أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحه القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفطن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت محدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وبتدع بالصخور ميدان أرضه ثم الصلاة والسلام على رسول الثقلين محبوب رب المشرقين والمغربين وسيلتنا في الدارين جد الحسن والحسين أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين المظلومين لا سيما بقية الله في الأرض ولعنة الدائمة الباقية المستمرة على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر سلام عزیزان گرامی منزلت اور معتبر سامعین امام بصیرت دامن وقت میں اب زیادہ گنجائش نہیں لیکن میں چاہوں گا کہ کچھ مفاہیم ہیں جو بہت تیزی کے ساتھ آپ کی خوبصورت اور بیدار سماعتوں کو ہدیہ کروں بس ایک گزارش یہ ہے کہ اگر بات آپ تک پہنچے تو مجھے احساس ضرور دلائیے گا کہ میری بات آپ تک پہنچ رہی ہے میں ایک زندہ مجمعے میں خطاب کر رہا ہوں دیکھیے ہر کسی کی قسمت میں نہیں ہے کہ وہ خاتون جنت کے نام کا فرش ازا بچھائے نہ ہر کسی کی قسمت میں فرش ازا بچھانا ہے نہ ہر کسی کی قسمت میں خاتون جنت کی مجلس ازا میں آنا ہے اگر ابتدائی تقریر میں ایک جملہ پہنچ جائے تو میں یہیں سے بس سلسلہ کلام کا آغاز کر دوں گا اور نہ اسے خطابت سمجھیے گا نہ اسے مبارکہ سمجھیے گا یہ جملہ عین حقیقت پر مبنی ہے اور وہ جملہ یہ ہے کہ دیکھیے امام حسین کی مجلس میں آنے سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ انسانیت کتنی باقی ہے توجہ فرمائیے گا تھوڑا سا اگر کوشش کریں میرے ساتھ بولتے ہوئے آئیے گا امام حسین کی مجلس اعضا میں آنے سے پتہ چلتا ہے کہ انسانیت کتنی ہے اس لیے کہ یہودی بھی فرش اعضا میں آتا ہے آپ نے کربلا میں عیسائیوں کو بھی آتا ہوا دیکھا ہے آپ نے ہندوؤں کو بھی آتا ہوا دیکھا ہے آپ نے غیر مسلم کو بھی دیکھا ہے آپ نے مسلمانوں کو بھی دیکھا ہے تو کیا ہے امام حسین علیہ السلام کی مجلس میں آنے سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ انسانیت کتنی باقی ہے اور خاتون جنت کی مجلس میں آنے سے پتہ چلتا ہے کہ عقیدہ کتنا باقی ہے اللہ اکبر یہ مجلس اعظم میزان ہے یہ جملہ یاد رکھیے گا یہ مجلس اعظم میزان ہے ایک فاروق ہے جو حق اور باطل کے درمیان ہے یہ میں نے ابتدائی تقریر میں یہ جملہ کہا اور میں اس کی انشاءاللہ وضاحت کروں گا اور ذہن میں رکھیے اس ایک جملے کو بھی کہ پورا سال جو انگلیاں آپ پر اٹھتی ہیں پورا سال جتنے اعتراضات آپ پر ہوتے ہیں خدا کی قسم لوگوں نے اپنا سرمایہ لگایا لوگ اپنی محنت صرف کرتے ہیں
लोग प्रोपेगेंडे करते हैं, लोग तरह तरह की चीजें उछालते हैं आपके खिलाफ, आप पर रिश्वत उठाते हैं, तो जितना ये लोग सारे साल मेहनत करते हैं, खात्मे जन्नत की एक मजलिस आजा को उनकी उंगलियां टूट जाती है। खुदा की कसम, ये मजलिस आजा इतनी बड़ी नेमत है, ये जुमला याद रखिएगा, कोई खिताबत नहीं, ये कोई मुबालगा नहीं, याद रखिएगा इस जुमले को, इसलिए कि आने वाले वक्तों में आपको मालूम होगा किस एक मजलिस आजा की अहमियत क्या है। खुदा की कसम, खातमे जन्नत की एक फर्श आजा की अहमियत क्या है किसी को नहीं मालूम, और अगर कोई इस फर्श आजा पे आ रहा है तो इस फर्श आजा पे एहसान नहीं है, खुदा की कसम कयामत में चेहरा दबाई देगा कि हाँ खातमे जन्नत की मजलिस आजा में शरीक हो गया रहा। बस मैं अपनी गुफ्तगु का आगाज कर रहा हूँ, और ये जुमला याद रखिएगा कि खातून जन्नत की मजलिस आज़ा, ये मैंने किस लिए कहा। अब चूंकि ये बात इसलिए आई, अगर बेदार है तो मैं अर्ज करूँ आगे कि बहुत से लोग कहते हैं कि साहब ये कसरत मजालिस का फायदा क्या है। पहली बात ये है कि किन तारीखों पर हम मजालिस करें, हम पहली तारीखों पर मजालिस करें या दूसरी तारीखों पर, तो इन लोगों को अब तक यही मालूम है कि फकत दो ही तारीखें। खुदा की कसम तवज्जो फरमाइएगा, खातून जन्नत की शहादत की तारीखें कितनी है, बाद ने 6 महीने कहा, बाद ने 40 दिन भी कहा, तवज्जो फरमाइएगा, 75 दिन की भी है, 95 दिन की है, 8 अखबार को मैंने खुद पढ़े हैं, तवज्जो फरमाइएगा, खातून जन्नत की शहादत की अखबार। तो कहने का मकसद क्या है, कैसे हैं साहब ये कसरत मजालिस का फायदा क्या है। अगर ये फायदा समझ में आ गया तो मेरा मजलिस में आना मेरा कारामत हो जाएगा, और मेरी मेहनत खातून जन्नत अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, आप लोगों का आना खातून जन्नत अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। साहब ये कसरत मजालिस का फायदा क्या है, पहली बात तो ये है कि अगर मजालिस की कसरत हो रही है तो किसी अच्छे काम में इजाफा हो रहा है या बुरे काम में इजाफा हो रहा है। अल्लाह अकबर, ये बताइए कि इबादत में इजाफा हो रहा है कि रहमत में इजाफा हो रहा है। तवज्जो फरमाइएगा भाई, इबादत में ही तो इजाफा हो रहा है। अच्छा आइए मौलाना तशरीफ ले आइए, मौलाना महमूद मुसवी साहब भी तशरीफ फरमाए और मौलाना अली असगर हिदायती भी यहाँ पर तशरीफ लाए, और मैं बस 2 से 3 जुमले बहुत तेजी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर करना चाह रहा हूँ। इसीलिए अल्लाह ने कुरान में इरशाद फरमाया, पहला सवाल वाज़ेह के साथ, ये कसरत मजालिस का फायदा क्या है, इन मजालिस ये इतनी सारी मजालिस अगा हो रही है। तो मैंने पहला फायदा तो आपके को इब्तिदा ही में पता बताया कि खातून जन्नत की मजलिस आजा में आने से पता चलता है कि अकीदा कितना बाकी है। तवज्जो फरमाइएगा, ये इस जुमले को अगर ज़हन में रखें तो अल्लाह ने कुरान में कहा, इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, हमने, अब इजमाए मुफस्सिरीन है कि ये ज़मीर कहाँ जा रही है, सब ने लिखा कि ये जो अनज़लनाहु में ये जो हु की ज़मीर है ये लौट रही है कुरान की जानिब, इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, हमने इस कुरान को शबे कदर में नाजिल किया। तवज्जो, हमने इस कुरान को कदर वाली रात में नाजिल किया, शबे कदर में नाजिल किया, और फिर अल्लाह ने तमाम आलम इंसानियत से मुखातिब होकर कहा, वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, तुम्हें क्या मालूम कि लैलतुल क़द्र क्या है। तवज्जो फरमाइएगा, बड़ा पढ़ा लिखा मजमा है यहाँ पर। अच्छा अगर हमसे कोई बुजुर्ग हमारा कहते तुम्हें क्या मालूम कि ये बात क्या है, तो फौरन तिवरियों पर बला आ जाते। खुदा की कसम, अल्लाह ने किसी से मुरव्वत ही नहीं की, कोई कितना बड़ा नमाजी है, कितना बड़ा रोजेदार है, कितना बड़ा इबादत गुजार है, कितना बड़ा मुत्तकी है, शहीद है, साले है, आरिफ है, मुज्तहिद है, मर्जे है, सबको मुखातिब होगा, वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, तुम्हें क्या मालूम कि लैलतुल क़द्र क्या है। अल्लाह अकबर, तवज्जो फरमाइएगा, तुम्हें अंदाजा ही नहीं लगा सकते कि ये शब्द क्या है, तुम्हें मालूम ही नहीं कि ये लैलतुल क़द्र क्या है। तवज्जो फरमाए, तो इतना तो कुरान की आयत से तय हुआ कि हम जितना भी सर मार ले, कितना भी जहन थपा ले, हमें मालूम नहीं होगा तो शबे कदर क्या है। अब झंडे इमाम ने बताया कि कहने लगे, जब पूछा गया तो लैलतुल क़द्र क्या है, तो एक मरतबा कहा, लैल से मुराद हमारी दादी ज़हरा है, कदर से मुराद अल्लाह की ज़ात है। अब लैलतुल क़द्र को आयत में रखे तो तर्जुमा वाज़ेह होगा, अल्लाह ने कहा, वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, तुम्हें क्या मालूम शबे कदर क्या है, और मेरे वाला ने कहा शबे कदर है हमारी दादी ज़हरा, यानी अल्लाह ने आलम इंसानियत को खिताब करके कहा तुम्हें क्या मालूम ये फातिमा क्या है। न तुम्हारा इरफान है, न तुम्हारे जहन की इतनी परवाज है, न तुम में इतनी वसत है कि तुम्हें मालूम हो। अच्छा नहीं, थोड़ा सा अभी मैं इब्तिदा कर रहा हूँ, जाहिर है माशाल्लाह आप तशरीफ लाए हैं, थोड़ा सा बोलते हुए आइएगा। जाहिर है कि फर्श अज़ा में बोलने से भी जिक्र में इजाफा होता है। अल्लाह अकबर, तवज्जो फरमाइएगा, जाहिर से एक तो आपका हिस्से समात आपकी जो है इबादत में मसरूफ है, एक तरफ से आप जिक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद समात कर रहे हैं, इसका सवाब है, दूसरी तरफ से अगर सुभान अल्लाह कह दिया जाएगा तो जबान पे भी सवाब जारी हो जाएगा,
तो एक साथ दो दो सवाल हैं जो आपके साथ साथ चले गए, तवज्जो फरमाइएगा ताकि मुझे महसूस हो कि बस मैं जो है एक जिंदा बंदे में खिताब कर रहा हूँ। बोलते हुआ ये बस थोड़ा सा इन्ना अंजलनाहु तवज्जो फी लैलतिल क़द्र, हमने इस कुरान को शबे कदर में नाजिल किया। वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, आपने हजारों दफा सुना हुआ है लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि दो से तीन जुमले आपके खिदमत में दिया करो इसी हवाले से और यहीं से मजमून आगे बढ़ जाएगा। वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, तुम्हें क्या मालूम कि शबे कदर क्या है? अब क्या कहा, लैल से मुराद है खातून जन्नत, कदर से मुराद है अल्लाह की जात। खुदा की कसम मिला की इजाफत का तर्जुमा तो करें लैलतुल क़द्र, कदर वाली रात, तुम्हें क्या मालूम अल्लाह की फातिमा क्या है? अल्लाह अकबर, खुदा की कसम देखिए तो आप इस्तेमाल तो देखिए, आप जरा सा तवज्जो तो फरमाएं। कदर से मुराद है अल्लाह की जात, लैल से मुराद है खातून जन्नत। आप इजाफा करें कदर वाली रात, कदर की रात, कदर है अल्लाह की जात, अल्लाह की फातिमा। अल्लाह अकबर, यानी अल्लाह ने किसी की तरफ निस्बत ही नहीं दी। आहा, खुदा की कसम, या तो कायनात के रसूल की अपनी तरफ निस्बत दी। वमा मोहम्मद इल्ला रसूल, ये मोहम्मद कुछ नहीं है, ये सिर्फ हमारा रसूल है। अल्लाह अकबर, ये जिस हालत में हो, जिस वक्त में हो, जिस जगह पर हो, ये उठे तो रसूल, ये बैठे तो रसूल, ये बोले तो रसूल, ये खामोश हो तो रसूल, ये किसी को बिठाए तो रसूल, किसी को उठाए तो रसूल। तवज्जो फरमाइएगा, ये हर हालत में रसूल है। तो या तो रसूल को अपना कहा या फिर कहा कि तुम्हें क्या मालूम कि अल्लाह की फातिमा क्या है। अब बहुत से लोग कहेंगे कि साहब शबे कदर कहाँ, खातून जन्नत की जात कहाँ? तवज्जो है, देखिए मैंने ये अरमागान नजफ़ वाले यहाँ पर आए हैं, जाहिर है कि इस मजलिस अज़ा को रिकॉर्ड भी किया जा रहा है और मैंने इनकी मौजूदगी में, जाहिर है मैंने अभी यहाँ पर आने के बाद मौजू को तब्दील किया, तो तवज्जो फरमानी है आपने। मैं चाह रहा हूँ कि कोई गोशा आप हजरात की खिदमत में हदिया करूँ। तवज्जो फरमानी, वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, तुम्हें क्या मालूम कि लैलतुल क़द्र क्या है? बहुत से लोग कहते हैं कि खातून जन्नत की ज़ाते गिरामी कहाँ, शबे कदर कहाँ? आपस में कोई ना कोई मुनासिबत तो होनी चाहिए ना। अल्लाह अकबर, कोई ना कोई अदना सी मुनासिबत तो हो, जबी तो शबे कदर से तशबीह दी। देखिए कायदा हमारे पास यही है कि तशबीह देने के लिए कोई अदना सी मुनासिबत दरकार है, कोई ना कोई मुनासिबत होनी चाहिए। भाई जाहिर सी बात है, आप कहते हैं कि मेरा बच्चा शेर है, अच्छा शेर में कहां वो नोकीले दांतों वाला एक वहशी जानवर और कहां आपका बच्चा, तो कोई ना कोई मुनासिबत तो होनी चाहिए। कहा साहब आप समझे नहीं, हमने अपने बच्चे को जानवर नहीं कहा। तवज्जो फरमाइएगा, बोले ना मेरे साथ थोड़ा सा, आपने अपने बच्चे को जानवर तो नहीं कहा, जब कहा कि ये शेर है तो फिर मतलब क्या है? कसाब जिस तरीके से शेर बहादुर है, अल्लाह हू अकबर, जिस तरीके से शेर बहादुर है उसी तरीके से मेरा बच्चा भी बहादुर है। जब माँ अपने बच्चे को कहती कि ये चांद है, तो कहा आसमान पे चमकता हुआ चांद, कहा ये माँ की आगोश में बैठा हुआ बच्चा, तो कहती साहब आप समझे नहीं, जिस तरीके से चांद खूबसूरत है उसी तरीके से मेरा ये नौनिहाल खूबसूरत है। तो समझ में आया तशबीह के लिए कोई ना कोई मुनासिबत जरूरी है। अब अल्लाह ने कहा तुम्हें क्या मालूम शबे कदर क्या है, और मेरे मौला ने क्या कहा शबे कदर है हमारी दादी की बात, तो अब शबे कदर में और खातून जन्नत में कोई ना कोई मुनासिबत तो होनी चाहिए। एक जुमले में आपकी खिदमत में हदिया करना चाहूँ, मुझे नहीं मालूम ये जुमला कितना पहुंचेगा, लेकिन अगर पहुंचे तो मुझे एहसास दिलाइएगा। कहा शबे कदर, कहा खातून जन्नत की रात, मुनासिबत क्या है? भाई जिस रात कुरान नाज़िल हो, तवज्जो फरमा, जिस रात लोहे महफूज से कंधे मुस्तफा पर एक कुरान आए उसे शबे कदर कहते हैं, और जिस आगोश में अल्लाह 11 कुरान उतारे उसे फातिमा ज़हरा कहते हैं। सलावत पढ़े ना जरा मोहम्मद वाले मोहम्मद। जिस रात में भाई क्यों है कदर वाली रात क्यों, आप बताइए। अल्लाह ने खुद कुरान में कहा इन्ना अंजलनाहु फी लैलतिल क़द्र, हमने इस कुरान को शबे कदर में नाजिल किया। फिर कहा कि तुम्हें क्या मालूम शबे कदर क्या है? तो शबे कदर की अहमियत यूं है कि इस रात में अल्लाह ने कुरान को नाजिल किया। कभी कहा कि हमने इस कुरान को मुबारक रात में नाजिल किया। तो जिस रात लोहे महफूज से कल्बे मुस्तफा पर कुरान नाजिल हो, तवज्जो फरमाइएगा। देखिए वैसे तो ये मुकम्मल बहस है, मैं उस जेल में नहीं जाना चाह रहा, वरना तो एक सवाल है और वो सवाल मैं छोड़े जा रहा हूँ, यकीनन अभी जवाब नहीं दूंगा इस मौके पर, ये वो मौका और महल नहीं है। वरना ये बताइए कि क्या कुरान एक रात में नाजिल हुआ, ये 23 बरस के अरसे में आया? तवज्जो फरमाइएगा, ये सवाल तो अपनी जगह मौजूद है ना कि कुरान एक रात में आए 23 बरस के अरसे में। आप कहेंगे साहब कैसे? भाई देखिए रसूल जहां है आयतें भी वहीं आएंगी,
अल्लाह अकबर, तवज्जो फरमाइएगा, मेरे रसूल का प्रोटोकॉल है ये, खुदा की कसम ये मेरे रसूल का एहतराम है बारगाहे अज़ली में, कि मेरा रसूल जहां होगा आयतें भी वहीं आएंगी, रसूल खुशकी में है तो आयतें खुशकी में आएंगी, रसूल समंदर में है तो आयतें समंदर में आएंगी, रसूल दरिया में है तो आयतें दरिया में आएंगी, रसूल मैदान में है तो आयतें मैदान में आएंगी, रसूल मदीने में है तो आयतें मदीने में आएंगी, रसूल बिस्तर में है तो आयतें बिस्तर में आएंगी, रसूल चादर में है तो आयतें चादर में आएंगी। बोले ना मेरे साथ थोड़ा सा मुझे लगाइए, तो रसूल जहां है खुदा की कसम चले या बात यहाँ पर बात आ गई तो ये भी आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँ, ये फकत और फकत बारगाह अज़ली में मेरे नबी का प्रोटोकॉल है कि मेरा नबी जहाँ होगा आयतें भी वहां आएंगी। अल्लाह पर नहीं नहीं जरा बेदार रहिएगा, ये बताइए कि मूसा को तौरात लेने के लिए कहाँ जाना पड़ा, मूसा के पास तौरात नहीं आई, कहा मूसा अगर तौरात चाहिए तो आओ हमारे पास, पहाड़ में बुलाया, 30 दिनों को कह के बुलाया, 10 दिनों का इजाफा किया, लेकिन ये मेरे नबी का एहतराम है कि खुदा की कसम मेरा नबी जहां होगा वहां शरीयत आएगी, वहां दीन आएगा, वहीं नहीं आएगी, वहीं सूरह आएंगे, वहीं कुरान आएगा, वहीं पूरी कुरानी आयत वहीं नाज़िल होगी जहां मेरा रसूल होगा, कलाम ही हो वही आएगा जहां नबी है, अकीदा वही आएगा जहां नबी है, फिक्र वही आएगी जहां नबी है, अखलाक वही आएगा जहां नबी है, सीरत वही आएगी जहां नबी है, कुरान वही आएगा जहां नबी है, कि मेरे नबी का एहतराम है कि जहां मेरा नबी होगा आयतें वही आएंगी, दीन वही आएगा, शरीयत वही आएगी, मेरे नबी को किसी के लिए नहीं जाना सिवाय तीन चीजों के लिए। अल्लाह हू अकबर, तवज्जो फरमाइएगा, सिवाय तीन चीजों के लिए मेरा नबी कभी किसी के लिए नहीं गया। तवज्जो, एक एक बंदे की तवज्जो चाह रहा हूं, अगर ये बात पहुंची, देखे मेरे नबी का एहतराम है, फिर से दोहरा रहा हूं ताकि बात पहुंच जाए और नतीजा आए तो आप सब बोले मेरे साथ, मेरे नबी का एहतराम यह है कि जहां मेरा नबी होगा वही आयतें आएंगी, वही सूरह आएंगे, वही दीन आएगा, वही कलाम आएगा, वही अकीदा आएगा, वही फिक्र आएगी, वही हलाल आएगा, वही हराम आएगा, सिवाय तीन चीजों के लिए। क्या अल्लाह ने कहा हबीब अगर ये चीजें चाहिए तो तुम्हें आना पड़ेगा। अल्लाह अकबर, हम ये चीजें बोलेगा मेरे साथ, ये चीजें ऐसे अदा नहीं करेंगे, कौन कौन सी चीजें हैं? हबीब अगर खदीजा चाहिए तो सर पे सेहरा सजाकर खदीजा के दरवाजे पर बारात लेकर आना पड़ेगा। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, कहाँ बैठे, थोड़ा सा मुतवज्जे होइएगा। देखिए ये खुदा की कसम, ये फकत हजरत खदीजा का एहसास है, वरना रसूल किसी के दरवाजे पर नहीं आए। मैं जुमला कह दिया, अल्लाह जाने कहाँ बैठे। चलिए मैं और बातें कर देता हूँ, मैं फिर से जुमला और आपकी समाजों के हवाले कर देता हूँ, सारे बोलिए ना मेरे साथ। देखिए ये फकत जनाब खदीजा का एहसास है, इसलिए कि मादर मिल्लत होना और है, मादर इज्जत होना और है, मादर मिल्लत होना और है, मादर इज्जत होना और है, तो ये फकत खदीजा का एहसास है। कहीं और होता तो फिर मैं खुदा की कसम इसको पेश करता, लेकिन बस इसको मैं यहीं रोक देता हूं कि फकत खदीजा के दरवाजे पर आए, बारात लेकर आए, निकाह का खुतबा भी हुआ। दूसरा, रसूल कहां गए? खुदा की कसम तवज्जो फरमाइएगा, देखिए पूरा दीन घर बैठे, शरीयत घर बैठे, तवज्जो तरीकत घर बैठे, कुरान घर बैठे, आयतें घर बैठे, सूरह घर बैठे, सिवाय तीन चीजों के कारण नहीं हबीब तुम्हें आना पड़ेगा। पहली जगह कौन सी है? खदीजा के दरवाजे पर आना पड़ेगा। दूसरा यह है कि अगर सुल्तान नसीर चाहिए तो वो घर बैठे नहीं मिलेगा। ज़ोल्मी रजब को काबे के साए में आके चची के आगे बाहर बाजू फैलाना होंगे। अल्लाह अकबर, बोलिए मेरे साथ, तवज्जो फरमाइएगा, काबे के साए में आकर अली को लेना होगा। और तीसरी बात पर अगर काबिल रहे मुझे सुबह हो जाएगा। पहली बात यह, हमी ये चीजें घर बैठे नहीं मिलेंगी, खदीजा के दरवाजे पर आना होगा, अली को लेने के लिए काबे में आना होगा। और हबीब अगर नूरे सैयदा आइए चाहिए तो घर बैठे नहीं मिलेगा, मेराज पर आना पड़ेगा। जज़ाकअल्लाह मौला आपका बादशाह रखे, जज़ाकअल्लाह बहुत ममनून आपकी जमातों का। तो अब ये घर बैठे नहीं मिलेगा। अल्लाह अकबर, तवज्जो करवाइएगा। इसलिए अगर नूरे सैयदा चाहिए तो अब फिर मेराज पे आना पड़ेगा, तो मेराज और है क्या? खुदा की कसम तवज्जो, आपने कभी देखी वो तकारीर जिसमें से अगर कोई सदर हो तो दूसरे सदर को अपने उमूर मुंतकिल करे, एक वजीर आजम दूसरे वजीर आजम को मुंतकिल करे, आर्मी चीफ है तो दूसरे को मुंतकिल करेगा, कहते उसे क्या कहते हैं? ये सारे इख्तियार सुपुर्द कर रहे हैं। तो मेराज है क्या?
खुदा की कसम, बस जिस शख्स अल्लाह ने नूर सैयदा को वदीयत किया, वदीयत नूर सैयदा को महराज कहा जाता है। अल्लाह अकबर, तवज्जो फरमाइए, वदीयत नूर खातून जन्नत को महराज कहा जाता है। तो इसके अलावा है क्या, तीन जगह है जहां पर रसूल को आना पड़ा। तो अब अगर ये बात आप तक पहुंच गई हो तो वापस आइए उस तरफ के हुआ क्या शबे कदर में। कैसा आप शबे कदर में ये हुआ कि अल्लाह ने कुरान को नाजिल किया। मेरा सवाल अपनी जगह पे मौजूद था ना कि कुरान 23 बरस में आया या कुरान एक रात में आया। ये सवाल मैं भी यहाँ पर छोड़े जा रहा हूँ, ये इंशाल्लाह फिर कभी किसी मौके पर आप हजरात की खिदमत में। लेकिन हुआ क्या, इस एक रात में अल्लाह ने कुरान को नाजिल किया। अब माशाल्लाह आप बेदार हो गए तो आपकी बेदारी का मुझे जुमला करना है। तो जिस रात एक कुरान हो उसे शबे कदर कहते हैं, जिस आगोश में 11 कुरान है। एक और फर्क बता दूं अगर बोले मेरे साथ, भाई जिस रात अल्लाह खामोश कुरान नाजिल करे उसे शबे कदर कहते हैं, और जिस आगोश में 11 बोलते हुए कुरान आए। अल्लाह हू अकबर, ऐसा है कि नहीं है? कुरान नातिक का मतलब क्या, बोलने वाला कुरान, कुरान सामित किसे कहते हैं, खामोश कुरान को कहते हैं। अच्छा चलिए, हुआ क्या इस रात में। का साहब ये रात वो रात है कि जो मुकद्दर बनाने वाली है। अल्लाह अकबर, भाई यही तो है भाई, कदर को जाके देखिए। उलमा ने शबे कदर के बहुत से माने किए, उसमें से कदर का मतलब एक ही किया कि मुकद्दर। मुकद्दर का मतलब क्या है, इस जिस किसी इंसान की भी तकदीर बनती है वो इस रात में बनती है। अल्लाह अकबर, खुदा की कसम भाई, उसी रात बनती है जिसमें मौलाना आपको कुरान हाथों में थमा के सर पे कुरान रखाकर पूरी रात आपको बिका या अल्लाह बिका या मोहम्मद बिका या अली में मसरूफ अमल रखते हैं। क्यों अमाल में मसरूफ अमल रखते हैं, क्यों इतने अमाल है? का साहब ये वो रात है, इतनी बड़ी और बाबरकत और बाजीम रात है कि इस रात में इंसान का मुकद्दर बनता है। तवज्जो फरमाइएगा, खुदा की कसम, इसीलिए शबे कदर कहते हैं। क्या मतलब, कजा इस रात में मालूम होगा कि किसकी उम्र बढ़ेगी, किसकी उम्र कम होगी, किसका रिस्क बढ़ेगा, किसका रिस्क कम होगा, किसको औलाद मिलेगी, किससे औलाद वापस ली जाएगी, किसको कौन सी नेमत दी जाएगी। जिस इंसान का मुकद्दर भी बनता है वो बनता है शबे कदर में। तो जिस रात मुकद्दर बने उसे शबे कदर कहते हैं, और जो बीवी मुकद्दर बनाने वाली है उसे फातिमा जहरा कहते हैं। कहां से बनेगा मुकद्दर, आप जितना भी रटते रहें, तिलावत करते रहें, अमाल करते रहें, याद रखिएगा कि अगर इस बीबी से बोझ होगा तो मुकद्दर बनाने वाली रात भी मुकद्दर नहीं बना सकती। अल्लाह अकबर, तवज्जो फरमाए, मेरा जुमला था मुकद्दर बनाने वाली रात भी मुकद्दर नहीं बना सकती इस बीबी से अगर बोझ हो। इसलिए कहेंगे साहब शबे कदर में अमाल क्यों। तवज्जो, अब बहुत वक्त नहायत तेजी से गुजर रहा है और मैं चाह रहा हूँ कि बहुत तेजी से कुछ मतालब हैं जो मुझे हदिया करने थे, लेकिन जाहिर है कि जिस तरीके से बात निकलती चली जाएगी उस तरीके से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर साहब इस रात में इतने अमाल क्यों, जिसे कहें आप जिसके पास जाए, साहब इस रात में अल्लाह गुनाहों को महफ कर देता है। खुदा की कसम, एक वजह तो यही है ना, इस रात में अल्लाह गुनाहों को ऐसे मिटा देता है जिस तरीके से बच्चा माँ के शिकम से बाहर आया हो। खुदा की कसम, तवज्जो फरमाया, हम तो हजारों दफा सुनते हुआ है, शबे कदर में अमाल करते हुआ है, हम तो बोलिए मेरे साथ, इस रात में होता क्या है, कहीं तो होता है कि अल्लाह इंसान अल्लाह अपनी रहमत के दरवाजे खोल देता है, बरकत के दरवाजे खोल देता है, अल्लाह इंसानों पर अपनी फजीलत को निछावर करता है। और होता ही है कि मेरे बंदे मेरी जानिब लौटा और मैं तेरे गुनाहों को मिटाने वाला हूँ। तो जिस रात जिस रात अल्लाह इंसानों के गुनाहों को मिटाए उसे शबे कदर कहते हैं, और जिस बीबी के सदके में मिटाए उसे फातिमा जहरा कहते हैं। अल्लाह अकबर, जिस बीबी के सदके में मिटाएगा, इसीलिए तो कहा कि जिसने खातून जन्नत पर एक दफा सलावात पढ़ी, एक मरतबा दुरूद पढ़ा। तो मैं इसीलिए तो कह रहा हूं कि आपसे कि आप जब सुभान अल्लाह या मसरूफ सना रहेंगे तो ये भी आपका कहना खातून जन्नत के साथ नेकी में शुमार होगा। ये मैंने ऐसे ही नहीं कहा, चले मैं जो रिवायत जहन में आई है वो रिवायत भी आपकी खिदमत में हदिया कर दूं। उलमा का मजमा है, मौलाना अली अब्बास वजीर साहब की तशरीफ फरमाए, मैं इन उलमा की मौजूदगी में एक तालिबे इल्माना आपके सामने एक कचबच बयान तालिबे इल्म होने के नाते खातून जन्नत से रिज़्क़े नुत्फ़ तलब करते हुए आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो ये तवज्जो फरमाइएगा कि है क्या, जब पूछा मासूम से मौला ये बताइए कि खैर अमल क्या है, तवज्जो भाई, पांचों कानों में आवाज आती है, हय्या अला खैरिल अमल, आ जाओ खैर अमल की तरफ।
जब पूछा मासूम से मौलाना ये बताइए कि खैर अमल क्या है, तो मासूम ने कहा बिर्रो फातिमा बोलते हैं, फातिमा के बच्चों के साथ नेकी करो, फातिमा के साथ नेकी करो, यही खैर अमल है। अल्लाह अकबर, आपने सरसरी ले लिया, खुदा की कसम तवज्जो फरमाए, मैं फिर से गहराई में उतारवा रहा हूँ। बिर्रो फातिमा वो भूल दिया, खातून जन्नत के साथ और उनके बच्चों के साथ नेकी करो, यही खैर अमल है। अब मैं आपसे सवाल करता हूँ, मेरी इतनी बिसात कहाँ, मेरी इतनी औकात कहाँ कि मैं और खातून जन्नत के साथ नेकी करूँ? अल्लाह अकबर, बोले ना थोड़ा सा, ये जितने लोग हैं, मेरी औकात कहाँ, मेरी इतनी बिसात कहाँ, मैं अपने जितनी भी अल्लाह ने मुझे कुव्वत दी है मैं सबको सर्फ भी कर दूं, तो भी मुझे बताएं कि मैं खातून जन्नत के साथ नेकी क्या करूंगा, मैं उस शहजादी के साथ नेकी क्या करूं कि जिसके बारे में अल्लाह ने कहा कि मैंने पूरी जमीन को फातिमा का हक महर करवा दिया। अल्लाह हु अकबर, खुदा की कसम, आप नेमत देखे ना, कौन सी दुनिया की आप कोई एक नेमत ले आए जो आपको खातून जन्नत के वसीले के बगैर मिली हो? अल्लाह हु अकबर, चाहे आप जानते हो या ना जानते हो, चाहे अपना उल्लम पराया हो, जो कुछ खा रहे हैं, जो पी रहे हैं, जो सांस ले रहे हैं, आप कहेंगे कि कैसे कह रहा हूँ, ये बताइए कि अल्लाह ने कहा या नहीं कहा, मैंने इस पूरी जमीन को अपनी फातिमा का महर करा दिया, तो आप बताओ जो भी फातिमा का पुत्र लेकर जमीन पर चल रहा है, बताओ हराम कर रहा है कि नहीं कर रहा? अल्लाह पर नहीं आ रहा, अब यहाँ पर भी खामोश है। मैं दूसरी रिवायत पढ़ देता हूँ, हमने इस दरियाओं इन दरियाओं को फातिमा का हक महर करार दिया, तो पानी जो आप पीते हैं ये फातिमा का हक महर है, कहाँ है? खुदा की कसम तो फरमाइएगा, हम जो पानी पी रहे हैं, अच्छा पानी के बगैर क्या आपका गुजारा होगा बताइए? क्या पूरी इंसानियत टिकी हुई है पानी पर? अल्लाह अकबर, तवज्जो तवज्जो फरमाए, पूरी इंसानियत टिकी हुई है पानी पर। वजअलना मिनल माए कुल्ल शयइन हय, हमने पानी से हर शय की जिंदगी को करार दिया। अल्लाह अकबर, कहा है जुमला कहना चाह रहा हूं, हमने पानी से हर शय की जिंदगी को करार दिया। मैं जिंदा हूं पानी की वजह से, आप जिंदा है पानी की वजह से, आप जिंदा है पानी की वजह से, माना जिंदा है पानी की वजह से, जमीन जिंदा है पानी की वजह से, इंसानियत जिंदा है पानी की वजह से, हवाना जिंदा है पानी की वजह से, नबात जिंदा है पानी की वजह से। यानी इसका मतलब यह है, अगर पानी न हो तो हम लोग सदा हो जाए, हम लोग बन जाए, और वो पानी है हम कहां से उगता है? जमीन से उगता है या नहीं उगता, आप बताए कहां से उगता है? तवज्जो, ये जमीन से उगता है, और जमीन किसका हक महर है? खातून जन्नत का। तो मुझे जुमला कहने दीजिए ना, इसका मतलब यह है कि अगर फातिमा का रोज़ रखोगे तो खाना भी हराम हो जाएगा, पीना भी हराम हो जाएगा। यार खाना भी हराम होगा, पीना भी हराम होगा, क्यों? क्योंकि यह हक महर खातून जन्नत का। सवाल वापस अपनी जगह पर आऊं, इसलिए कि अब यकीनन अब मेरे पास गुंजाइश नहीं है और मैं बहुत तेजी के साथ इसीलिए चल रहा था, तवज्जो फरमानी है एक एक आदमी ने, और मैं चाह रहा था कि आज कुछ इसीलिए लैलतुल कद्र को शुरू किया कि मैं आऊं सिरे मुस्तौदे की तरफ, जो उलमा ने बयान किया कि सिरे मुस्तौदे है क्या, जो इंशाल्लाह उलमा के अखबार है सिरे मुस्तौदे के बारे में, तो मैं चाह के कुछ दो से तीन अखबार आपकी खिदमत में हदिया कर जाऊँ, लेकिन अब दामन वक्त में अगर गुंजाइश हुई तो मैं बहुत तेजी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आप बताइए कि हक महर खातून जन्नत का, सवाल अपनी जगह में वापस है, खैर अमल है क्या? खैर अमल है फातिमा और उनके बच्चों के साथ नहीं की। मेरा सवाल अपनी जगह पर था, मैं ये बताएं कि मेरी औकात कहाँ, मैं मुबशिर ज़ैदी में एक तालिब इल्म, मैं एक नाचीज, मैं करूँ रिवाज, मुझे बताइए मेरी औकात कहाँ कि मैं खातून के ऊपर से नहीं की करूँ, मैं उनके बच्चों के साथ नहीं की करूँ, तो उसका मतलब क्या? इसलिए कि मैं खाता हूँ उनके सदक़े में हूँ, मैं पीता हूँ उनके सदक़े में हूँ, मैं जो सांस ले रहा हूँ बीबी के सदक़े में ले रहा हूँ, मुझे जो भी नींद मिल रही है बीबी के सदक़े में मिल रही है, तो मेरी इतनी औकात कहाँ है कि मैं बीबी के साथ एहसान करूँ? तो अगर मुझे एहसान का मतलब समझ में ना आता, अगर मुझे इस नेकी का मतलब समझ में ना आता, अगर ये फर्श अज़ा ना होता, इसका मतलब यह है कि हमें पता चला कि फातिमा के फर्श अज़ा पे आ जाओ, उसका मतलब है आप उनके साथ नेकी करोगे, उनके बच्चों के फर्श अज़ा पे आ जाओ, उनके साथ नेकी करोगे, उनके मातम में हाथ बुलंद कर लो, उनके साथ नेकी करोगे, उनकी अदाई बर्बाद कर लो, उनके साथ नेकी करोगे। खुद है उन्होंने ही बताया कि ये क्या काम है। तवज्जो, तो बात पहुंच रही है, तो खातून जन्नत या उनके बच्चों के साथ नेकी करो। वापस चलिए
उसी रात की जानिब, इसीलिए ये मैंने चाहा कि ये खैर अमल आपकी आप तक पहुंचाया जाए। इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतुल क़द्र, हमने शब कद्र को कब नाजिल किया, शब हमने कुरान को शब कद्र में नाजिल किया। वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, तुम्हें क्या मालूम। अच्छा, जब मजलिस का आगाज हो रहा था तो एक सवाल से किया था कि साहब ये कसरत मजालिस का फायदा क्या है, तवज्जो फरमानी है। अच्छा, अब कुरान ने क्या कहा ये बताएं, शब कद्र एक रात है कि तीन रातें हैं, बताइए, बोलिए मेरे साथ थोड़ा सा, मुझे भी मालूम हो। मौलाना ने जवाब दिया, बहुत से लोग हमारे यहाँ कहते हैं तीन रातें हैं, भाई तीन रात में तो आप अमाल करते हैं, लेकिन शब कद्र एक ही रात है, दलील क्या है, कुरान की आयत लैलतुल क़द्र खैरुन मिन अल्फ शहर, एक रात हजार महीनों से बेहतर है। अल्लाह अकबर, खैरुन मिन अल्फ शहर, हजार महीनों से एक रात बेहतर है। अच्छा, तो शब कद्र कितनी रातें हैं, एक रात। किसी भी मुसलमान के पास जाओ, किसी भी आरिफ मुत्तकी के पास जाओ और उससे पूछो कि ये बताओ कि इनमें से शब कद्र कौन सी है। खुदा की कसम, कोई कितना बड़ा आरिफ क्यों ना हो, कितना बड़ा मुत्तकी परहेजगार शहीद सालिह क्यों ना हो, वो तुम्हें नहीं बता सकता कि शब कद्र कौन सी रात है। अल्लाह अकबर, तवज्जो फरमाइएगा, वो यही कहेगा साहब आखिरी अशरे में तलाश करो, ताखरातों में तलाश करो, शब 19 में, शब 21 में, शब 23 में तलाश करो। आप पूछे उससे कि बताइए, अच्छा बारे लाहा ये इतनी अहम रात है, तुझे ये रात कितनी महबूब है कि तूने इसमें कुरान नाजिल किया, ये रात तुझे कितनी महबूब है कि तू इसमें लोगों की तकदीरें बनाता है, ऐ परवरदिगार तू अपनी रहमतों बरकतों फयूजात के दरवाजे खोल देता है, तो बारे लाहा जब ये रात तेरी निगाहों में इतनी अहमियत की हामिल है, तवज्जो फरमाइएगा, जब ये रात इतनी अहमियत की हामिल है तो तू अपने बंदों को बता क्यों नहीं देता। अल्लाह अकबर, तवज्जो, तो अपने बंदों को बता क्यों नहीं देता कि शबे कदर कौन सी रात है। आप बताइए, क्या मासूम को नहीं मालूम कि शबे कदर कौन सी रात है। खुदा की कसम, तवज्जो, खुदा मैं एक सवाल कायम किया है, आप बताइए क्या मासूम को नहीं मालूम। आप गुमान तक में ना आए कि मासूम को नहीं मालूम कि शबे कदर कौन सी रात है, इसलिए कि मासूम के बगैर शबे कदर का तसव्वुर ही मुमकिन नहीं है। अल्लाह अकबर, कहां बैठे, मैंने जुमला कहा है, खुदा की कसम। अच्छा, आप कहेंगे साहब दलील क्या है, ये मैं मेरी कोई खुश अकीदगी नहीं बोल रही, ये मेरा जोर खिदावत नहीं बोल रहा, चले कुरान की आयत से पूछ ले, पूछते हैं क्या मासूम को नहीं मालूम कि शबे कदर कौन सी है। आप बताइए, ये इतने उलमा यहाँ बैठे हैं, ये इतने अजादार और मातमी यहाँ पर तशरीफ फरमाए की मौजूदगी में, सवाल है क्या मासूम को नहीं मालूम कि शबे कदर कौन सी रात है। चलिए कुरान की जानिब, अल्लाह ने क्या कहा, तनज्जुलु मलाइकतु वरूहु फीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र। तवज्जो फरमाइएगा, तनज्जुलु मलाइकतु, तनज्जुलु क्या है, मुजारी वसीला है ना, तवज्जो, कि इस रात में मलाइका और रूह अल्लाह की इजाजत से नाजिल होते हैं और नाजिल होते रहेंगे। अल्लाह अकबर, कहां बैठे अल्लाह जाने, थोड़ा सा बोलिएगा, इस रात में मलाइका और रूह नाजिल होते हैं और होते रहेंगे, तो क्या करने आते हैं, मिन कुल्लि अम्र, अल्लाह का अम्र लेकर आते हैं। अल्लाह अकबर, आप पूछिए कि किसके पास आते हैं, तो ये कहेंगे साहब प्यारे नबी के पास आते हैं, तो साहब प्यारे नबी तो चले गए। आप बताओ, या तो ये मानो कि मलाइका और रूह का सिलसिलावट हो गया, या ये फिर कि वो कोई इंसान दिखाओ जिसके पास मलाइका और रूह आते हैं, कोई ना मिलेगा सिवाय अहले बैत के दरवाजे पर, मलाइका और रूह अल्लाह का अम्र लाते हैं, तो जब अल्लाह का अम्र लाते हैं तो जरूरी है कि कोई ओले लामे भी हो जिसके पास अम्र आए। भाई कोई उले अमर भी होना चाहिए ना, जिसके पास अल्लाह का अमर लेकर आया जाए, तो कोई उले अमर तो है जो जिसके दस्तखत के बगैर, जिसकी मोहर के बगैर आपकी तकदीरें नहीं बनेगी। अल्लाह अकबर, जिसके पास मलाइका और रूह आए। अल्लाह अकबर, ये भी फिर कभी सही सिलसिला कि मलाइका और रूह, सिर्फ अभी तक हमारे लोग यही समझते हैं सिर्फ नबियों के पास आते हैं। अल्लाह अकबर, हमारे लोग अब तक यही समझते हैं कि मलाइका काम सिर्फ अंबिया है, सही समझते हैं, इसलिए कि मलाइका के पास आते हैं, मगर जरूरी नहीं कि मलाइका से इजाजत लेकर आए। मैंने फिर जुमला कहा, चले हम बात आ गई है तो ये भी आपकी खिदमत में अदिया करूँ, और फिर सोच रहा हूँ कि एक नए रावी से आपकी खिदमत में अदिया करूँ कि खुदा की कसम, एक ही दरवाजा है कि जहां पर मलाइका भी इजाजत लेकर आए, आपको कोई और दरवाजा मिलेगा। तवज्जो फरमाइएगा, ये बताइए, हजरत सुलेमान की जब रूह कब्ज करने आया, उनको हिलने की मोहलत न दी,
अल्लाह अकबर। अब मुझे नहीं मालूम कि मैं कैसे पढ़ूं, ये बताइए हजरत सुलेमान नबी है कौन? भाई चरिंद पे हुकूमत, परिंद पे हुकूमत, सांप पे हुकूमत, तुम पे हुकूमत, बाहर पे हुकूमत, जमीन पे हुकूमत, हवाओं पे हुकूमत, जिनों पे हुकूमत, इंसानों पे हुकूमत, तो इतनी बड़ी हुकूमत कमाल पर सुलेमान, इतना अजीम बादशाह है सुलेमान, जिसे अल्लाह ने अपना मुल्क की अजीम अता किया वो सुलेमान। लेकिन जब मौत का फरिश्ता आया तो हिलने की मोहलत न दी। सुलेमान अल्लाह के नबी भी है, इतने बड़े बादशाह भी है, लेकिन जब मौत का फरिश्ता आया तो हिलने की इजाजत न दी। लेकिन यह है फातिमा का एजाज अल्लाह पर के दरवाजे पर रुककर मलकुल मौत की इजाजत मांग के जमाने को बता रहा है कि फातिमा के दरवाजे के बाहर मौत है, दरवाजे के अंदर जिंदगी है। अल्लाह पर ये बताए ना कहाँ खड़ा हुआ, भाई जहां मलकुल मौत है वहां मौत है, इस दरवाजे के बाहर मौत है। अल्लाह अकबर। अब मैं क्या करूं, अब बात से बात, अब जो वक्त दिया था तकरीबन मुकम्मल हुआ जाता है, लेकिन मैं दो जुमले अगर इजाजत हो तो और आपकी खिदमत में, बस यहीं पर मैंने सिलसिले कलाम को खत्म किया। तो इन जुमलों को याद रखिएगा, तवज्जो फरमानी है, वो ये कि आप बताइए खुदा की कसम, जब दरवाजे पर बात आ गई मैं बस अब बात मुकम्मल करूंगा, ये बताइए कि कोई कितना बड़ा नमाजी क्यों ना हो, कितना बड़ा परहेजगार आरिफ मुज्तहिद मर्जे इंसान नमाजी रोजेदार इबादत गुजार कितना बड़ा आदमी क्यों ना हो, उसकी नमाज कब मुकम्मल होती है? अल्लाह अकबर, खुदा की कसम तवज्जो फरमाइएगा, इस दरवाजे की अहमियत बता रहा हूं। आप बताइए आपकी नमाज कब मुकम्मल होती है? तसव्वुर में भी आ सकता है कि किसी इंसान की नमाज रसूल को सलाम किए बगैर मुकम्मल हो जाए? अल्लाह अकबर, का बेटे बोलिए, इस जुमले पर बोलना जरूरी है, बताइए कि नमाज कैसे मुकम्मल होती है? कैसा यही तो कहते हैं सलाम अलैका या अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, किस पे सलाम है, इसने है कैसा नबी पर? अल्लाह अकबर, तवज्जो तवज्जो, आप भेजते हैं नबी पर सलाम, के तसव्वुर में नहीं आया, किसी नमाजी के तसव्वुर में आया, किसी पेशेवर के तसव्वुर में आया, किसी आलिम के तसव्वुर में आया कि वो रसूल को सलाम किए बगैर नमाज मुकम्मल कर सकता है? खुदा की कसम तवज्जो फरमाइएगा, किसी नमाजी की नमाज मुकम्मल नहीं जब तक वो नबी को सलाम न कर ले। जुमला आपकी जमात वाहिया, यह हक है, हमारी नमाज मुकम्मल नहीं जब तक हम नबी को सलाम न कर ले, हमारी नमाज मुकम्मल नहीं होती जब तक नबी को सलाम न करे, और नबी अपनी नमाज शुरू नहीं करता जब तक फातिमा को सलाम न करे। हम अपनी नमाज मुकम्मल नहीं करते, हमारी नमाज खत्म नहीं होती, अल्लाह अकबर, जब तक आप सलाम ना फेरे। क्या मतलब भाई, आप रसूल को सलाम कहते और 9 महीने तक रसूल ने कहा अस्सलामु अलैकुम या अहले बैत नबुव्वा इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबानकुम रिज़्ज़ा अहले बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। तो सलाम किया कि नहीं किया, बस बात में मुकम्मल की। क्या मासूम को नहीं मालूम कि शबे कदर क्या है? बताइए, बोलिए मेरे साथ, शबे कदर नहीं मालूम मासूम? साहब कहेंगे शबे कदर मासूम के बगैर तसव्वुर ही नहीं, इसलिए कि शबे कदर में अल्लाह का अम्र आएगा, अगर मासूम ना हो तो फरिश्ते गलियां ढूंढते फिरेंगे कि अम्र लेकर किसके पास जाए। अल्लाह तवज्जो फरमाइए, खुदा की कसम तवज्जो, मैंने जुमला कहा है। बताइए बताइए, जिब्रील आएंगे किसके पास जाएंगे? हैरान और सरगर्दा वापस चले जाएंगे कि अल्लाह को समझ में ही नहीं आया कि अमर लेकर किसके पास जाए। अल्लाह अकबर, जिनके अपने अमर मुनज्जम ना हो, क्या अल्लाह अपना अमर उनके पास नाजिल करेगा? तवज्जो फरमाइए, बोलिए मेरे साथ थोड़ा सा, बताइए ये अमर आएगा कहां? तो कहेंगे साहब कोई ना कोई उलिल अमर भी होगा। अल्लाह अकबर, तवज्जो। अब फिर मैं अभी उलिल अमर की बहस में नहीं जाना चाहता, बस दो जुमले सुनकर बात को मुकम्मल किए देता हूं। तो शबे कदर है एक रात, क्या मासूम ने आपको बताया कि शबे कदर कौन सी रात है? मासूम ने तो नहीं बताया, मालूम था कौन सी रात है लेकिन बताया नहीं। तवज्जो फरमाइएगा, मासूम ने आपको बताया नहीं कि शबे कदर कौन सी रात है, क्यों नहीं बताया? कजा इतनी अहमियत वाली रात है, अगर इस रात को दर्द करना है तो आप मेहनत करना पड़ेगी। अल्लाह पर कागज जुमला दे रहा हूँ, अगर इस रात को पाना है तो फिर इस रात को तलाश करो, इसी तरीके से अगर सैयदा को पाना है तो मजलिसों में तलाश करो। आओ इन तारीखों में आओ, सैयदा को तलाश करो, यहाँ पर बैठो, सैयदा की मारिफत हासिल करो। खुदा की कसम, हम कहाँ और वो बीबी कहाँ, हमारी परवाज़ तखय्युल ही। खुदा की कसम मैं अजीब जुमला कहना चाह रहा हूँ, हमारे पास वो ताकत परवाज़ ही नहीं
हमारे तखय्युल की वो परवाज ही नहीं कि जो खातून जन्नत की की बुलंदी तक पहुंच सके, इसलिए कि जहां पहुंच के बुलंदियां दम तोड़ जाएं। अल्लाह ने इज्जत को वहां रखा, खातून जन्नत को वहां रखा, और बस आज कल शब आपने जमाद सानी का चांद देखा, ये चांद हुसैन की यतीमी की खबर ला रहा है। अजरुकुम अल्लाह। देखिए, कोई फजाइल सुने या ना सुने, हाथ जोड़ के आपसे कहूंगा कि खातून जन्नत के मसाइल हो रहे हैं, ये वो बीबी है कि जिसे रोने नहीं दिया गया, जब होकर वो आए जन्ना के पास, कहा था अली जाकर फातिमा से कहना या दिन को रोए या रात में गिरिया करे। अजरुकुम अल्लाह। अपने अल्लाह अकबर। अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह। मुझे बताएं, मैं आपसे सवाल करता हूं, जिस खातून के छोटे छोटे बच्चे हो ना, अल्लाह अकबर, मैं मुझे नहीं मालूम मैं कैसे ये जुमला अदा करूंगा, जिस खातून के छोटे छोटे बच्चे हो वो कभी अपनी मरने की दुआ नहीं मांगती। मैंने जुमला कह दिया, अल्लाह जाने कहां बैठे। एक मर्तबा फातिमा ने दुआ को हाथ में बुलंद बुलंद करने के बाद कहा, बारे फातिमा जिंदगी से थक चुकी है, दुनिया से उमटा चुकी है, अल्लाह मुझे मेरे पापा से मिला दे। अल्लाह अकबर। अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह। क्यों क्यों उकता गई? मेरा सवाल ये है ना, वो फातिमा जिसने अभी इस दुनिया में 18 बरस ही गुजारे थे, जिसके आसन हो जाए मैडम को कंसूम, जिसकी जैसी जिसकी औलाद थी, अभी जैसा जिसका जौहर था, उन्हें बताओ ऐसा क्या हुआ। अल्लाह अकबर। अजरुकुम अल्लाह। तौफीक मिले तो गिरिया कर लीजिएगा, बात कर लीजिएगा, हाय जहरा की सदा बुलंद कर लीजिएगा। इस दुनिया हुआ यही ना कि वो दरवाजा जिस पर आकर कायनात का रसूल सलाम किया करता था, जिस दरवाजे पर मलकुल मौत का इंतजार किया करता था, वही दरवाजा था, और लोग आग और लकड़ियां लेकर वहां पर। अल्लाह अकबर। अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह। खुदा आपको कोई गम न दे सिवाय गम में गम में करवा के, अगर चुनने को महसूस कर सके तो करिएगा। एक मर्तबा उस दरवाजे पर जहां रसूल आहिस्ता आवाज में सलाम करते थे, वो दरवाजा जहां पर रसूल एहतराम करते थे वही दरवाजा था, और एक मर्तबा शोर बुलंद हुआ, अली को बाहर भेजो नहीं तो हम घर में दाखिल हो जाएंगे। एक मर्तबा फिजा ने कहा, अली कुरान जमा करने में मसरूफ है, कहा अगर अली बाहर ना आए तो हम घर में दाखिल हो जाएंगे। इतना सुनना था, फातिमा आई और आने के बाद कहा कि तुम क्या बात करते हो, अली कुरान जमा करने में मसरूफ है। तो एक मर्तबा अजीब जुमला कहा, दरियान के लवा अपनी लवा हो मुकादिर निसाब, ए फातिमा ये आहमत आने बहाने ना करो। अल्लाह अकबर। अजरुकुम अल्लाह, अजरुकुम अल्लाह। वो खातून जन्नत, अल्लाह अकबर, जो सिद्दीका है, जो ताहिरा है, जो राजिया है, जो मरविया है, जो मुहद्दसा है, जिसने जिंदगी में कभी झूठ न बोला हो, एक मर्तबा उससे कहा जा रहा है, हुसैन की मां से कहा जा रहा है, ए फातिमा
कितने लोग रो रहे हैं मगर घुट के रो रहे हो, खुदा के लिए पूरा छठा इमाम कहता है अल्लाहुम्मरहम तिलका सरखतन लती कानत लना, परवरदिगार उन चीखों पे रहम नाज़िल फरमा जो हमारे लिए बुलंद होती है। अजर खबर अल्लाह ना ना कभी घुट के ना रोया करो, मौला मौला आपकी आवाजों पे अपनी रहमतें बरकतें नाज़िल फरमाए। सुनेंगे जुमला जुमला सुनिएगा और मातम करिएगा, उस जलते हुए दरवाजा जो ही दरवाजा जला एक जालिम ने ठोकर मारी, जब दामन दरवाजा फातिमा पे आया पीछे दीवार थी, फातिमा के दरवाजे और दीवार के दरमियान उस दरवाजे में लोहे की एक कील भी मौजूद थी जो आग की वजह से गर्म हो गई थी। आए फातिमा अजरक मल अल्लाह अजरक मल अल्लाह अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। भाई इसके बाद तो मेरे पास मिसाइल नहीं है ना, सुनिएगा मातम करिएगा आप कितनी आसानी से सुन रहे हैं, ये कौन सा दरवाजा है जरा जहन में लाए फिर आपको पता चलेगा। एक मरतबा जो ही जलता हुआ दरवाजा मिला, हाथ जोड़ के सवाल कर रहा हूँ मुझे बताए ऐसे मौके पर कोई खातून किसे बुलाएगी, बोलिए जरा सोचिए जरा किसे बुलाएगी, अपने शौहर को बुलाएगी ना, मगर हाय फातिमा की किस्मत अली को ना बुलाया, कहने लगी फिंसा मुझे सवाल आयो मेरा मोसे जाने लगा। एक मरतबा अली ने दरवाजे पे रुक के पूछा क्या फातिमा को मारा गया है। अल्लाह पर आपने जुमला कैसे सुना, खुदा की कसम कोई गैरत मन मन दबाया चलेगा। एक मरतबा मुझे बताओ अली ने दरवाजे पे रुक के इतना पूछा क्या फातिमा को मारा गया है, जब जवाब सुना तो आसमान पर रुक करके कहा काश आज से पहले अली मर गया होता। अल्लाह अकबर अजरकुम अल्लाह अजरकुम अल्लाह, काश आज से पहले अली मर गया होता। सुनेंगे दो इमामों ने जो जुमला कहा, मैं बताऊं दो इमामों ने इस तरीके से जुमला कहा, या अली ने कहा काश आज से पहले मर गया होता, या कूफे के बाजार से शाम के दरबार से शराबियों के हुजूम से बलवाइयों के मजमे से पुपियों और माओ बहनों को निर्दा देकर बहन को जिंदान में दफनाने के बाद सैयद सिद्धार्थ ने कहा काश मेरी माँ ने मुझे पैदा ही न किया होता। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अजरकुम अल्लाह। बस आखिरी दो जुमले सुनिए और मुझे इजाजत दीजिएगा, मुकम्मल हो गया लेकिन क्या करूं, बस दो जुमले तो मुझे पढ़ना है नाम साहब के अजरकुम अल्लाह। खुदा को कोई गम न दे सुभान रब्बे मज़मूम में करबला के, सुनिएगा इस जुमले को एक मरतबा कौन सा जुमला जिसकी पसलियां टूट गई, जिस पर जलता हुआ दरवाजा गिरा, जिस पर तमाचा मारा गया, जिस पर ताजिया का मारा गया, जिस पर तलवार का दसरा मारा गया, जिसका मोहसिन शहीद हो गया, इतने मसाइब पढ़ने के बाद भी एक मरतबा जब उठी काफिजा अली को कहा ले गए, जब सुना ना कले में रस्सियां डाल कर अली को ले जाया जा रहा, एक मरतबा तू इन पसलियों वाली बीवी दिवाए विरायत में खड़ी हुई, अगर अली को न छोड़ा मैं अपने बाल भी धरा दूंगी, बाबा की कब्र पे जाकर बद्दुआ करूंगी, हाथ जोड़ के कहो ऐ बीबी अली ने बचा लिया, मगर हाय ज़ैनब की किस्मत सब मर कर अपने फासले से देखती रही पुकारती रही और न था इसे मेरी माँ ने चक्की आपकी इसके पर। وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ۔ بارالہ ہماری اس جلیل القدر عبادت کو قبول فرما، کوئی غم نہ دے سوائے غم مسلم کربلا کی، جیے تو محبت اہل بیت پہ، موت آئے تو محبت اہل بیت پہ،
हमारी वालिदा और दीगर अफराद जो कोई भी दुनिया के जिस गोशे में अलीन है जो जो बेरोजगार है बेरोजगार अता फरमा, जो साहिब बेरोजगार है तरक्की अता फरमा, जो है जो जरा के मुतमिन है जो जरा नसीब फरमा, कानून मालूम मुहूर्त में तंजूर फरमा, हक मुकार है इंसान शिवा फरमा, रब्बा तक तबल बिन मालूम का तस्वीर मालूम का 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 मालू